हापुड़ से। तो हापुड़ से आपने वीडियो ही देखी थी हमारी? हाँ वीडियो। या था वीडियो इनकी डिलीट हो गई मेरे पास, जब इन्हें जो तकलीफ थी, पैर न ऐसे करे जाते, घुटने न ऐसे करे जाते, न सीधे करे जाते, बहुत तकलीफ थी इन्हें। और क्या नाम है, आपने हापुड़ आगे अलीगढ़ में यकीन किया कि मैं यहाँ ट्रीटमेंट लूँ, और आपके यकीन से ही ट्रीटमेंट इन्होंने दिया। और इनका ट्रीटमेंट जो है 50-60 हज़ार में दिया था शायद। तो उसमें मतलब क्या नाम है, जब हमने इनका इलाज दिया तो आप में पूरी हिम्मत थी कि मेरी माँ यहाँ ठीक हो सकती हैं। अल्लाह के भरोसे करा था लेकिन आपका सहारा था, अल्लाह का भरोसा और अल्लाह की मर्जी। तुम्हें भी कुछ यकीन था कि मेरे इतने मतलब तंदुरुस्ती पे, मोटापे पे मेरे घुटने ठीक हो जाएंगे। यहाँ पे तुमने कहा कि तुम ही ठीक करोगे। तुम्हारे भी ये वर्ड थे, इसे बंद करेगा, तुम्हारे भी ये वर्ड थे कि मैं ठीक हो जाऊंगी। तो जैसे हमने आपको ट्रीटमेंट दिया है, तो आप अपने घुटने से इस उम्र में चल के दिखाएं, जबकि तुम बहुत लंगड़ा के चलती थी, मुझे सब कुछ पता है, काफ़ी लंगड़ा के चलती थी। आज आप सीधे चले। उस वक्त जाम थे घुटने बिल्कुल, और अब पूरे खुल चुके हैं। अब माशाल्लाह से सीधे चल लेती है, थोड़ा तेज तेज चल के दिखाओ। हाँ, हाँ बैठ जाइए। और इनकी कमर में भी 2 प्लेट पड़ी हुई हैं, कमर में। अच्छा ये बताइए, ये हाथ ऊपर करके देखिए, दर्द है हाथ? नहीं कुछ नहीं। हाँ, पहले दर्द था? हाँ हाथों में नहीं। गर्दन में? गर्दन में भी नहीं। हाँ, अब ये घुटनों में मतलब दुखन है? हाँ थोड़ी रह रही और दुखन है। और ये पहले हाथ सब सूजे हुए थे, अब सोलिंग थी। पहले पैर इतने मोटे मोटे हो गए। और शिवानी जरा दिखाना जरा पास को, देखिए इनके इन्फेक्शन की वजह से ऐसे पैर भी हो गए, पैरों में भी आराम है। हाँ, बाकी ये बताएंगे घुटने कैसे हो रहे थे, माँ के कैसे हो रही, ये बताएंगे कितनी परेशान रहती थी या कैसे रहती थी? टाइम 24 घंटे परेशान ही बताइए। घुटने तो घुटनों की ये हालत थी कि 30 सेकंड भी खड़ी नहीं हो सकती थी। 30 सेकंड भी? और ये बिल्कुल मुड़ नहीं सकता था। नमाज भी चेयर पे बैठ के पढ़ रही थी। बैठा जाता, बैठ गई यहाँ, तो ये सब अकड़ा हुआ रहा। अभी इतना अल्लाह का शुक्र है, नमाज आराम से नमाज पे नीचे बैठ के पढ़ लेती हैं, उठ जाती हैं, बैठ जाती हैं, बहुत आराम है, बहुत काफी आराम है। ये पूरे पैर जिकड़े हुए। और उठती थी तो बड़ी मुश्किल से उठा जाता था इन पे, यहीं से हर टाइम यहाँ में से। सुकून नहीं है। नहीं, ऐसे भी तुम बैठने के बाद बड़ी मुश्किल से ताकत लगा के उठा जाता था। तो आप खुश हैं? देखिए आप ये बताएं, जैसे उम्र का कोई तकाजा नहीं है, और जैसे हड्डियाँ भी बहुत कमज़ोर होती हैं, तो आप जैसी आपकी बेटी हैं, आपकी छोटी मतलब जैसे मान के चलिए बहन समान है, या आपसे कुछ बड़ी भी हैं, और ये आपके उन्हें क्या मैसेज देंगी आप? मैं तो बहुत सही हूँ, तो मैसेज तो उनका तो बहुत जल्दी सही हो जाएगी। जो मुझसे कम उम्र में है तो वो तो बहुत जल्दी सही होंगे। मैं इस उम्र की मानती हूँ, मेरी सब कुछ ये टांग भी सही है, घुटने भी सही हैं, वैसे भी बहुत सुकून है मुझे अल्लाह का। ऑपरेशन कहाँ बोल रखा था आपका? ऑपरेशन तो मेरा मतलब ये घुटनों का जहाँ भी दिखा भाई वो ऑपरेशन ही बतला भाई। बिना ऑपरेशन कोई इलाज नहीं है? कोई इलाज नहीं है। सब डॉक्टर ये बता देंगे गैप हो गया इनमें, ऑपरेशन ही होगा। ऑपरेशन के बगैर बहुत जगह इलाज भी कराया होगा? हाँ, ऑपरेशन के बगैर कोई इलाज ही नहीं है। और देखिए हापुड़ से आते हैं, 2-3 हज़ार रुपये खर्चा भी करते हैं गाड़ी में, और ये भी कहते हैं डॉक्टर साहब जल्दी ठीक कर देना, इनके हमारा खर्चा भी होता है साथ 2-3 हज़ार रुपये। तो देखिए बाकी ये कि आप अल्लाह का शुक्र कीजिए, ये आपकी दुखन है, ये भी ठीक हो जाएगी, और धीरे धीरे पेट में भी तो आराम लगा होगा तुम्हारे? हाँ बहुत, पेट तो सारा ही सही हो गया। पेट में ही परेशानी है। आप खुश हैं? हाँ, हमें तो थोड़ा बहुत याद कर लेती होगी दुआ में? हाँ, कोई याद करे तुम्हारा। आप खुश रहें।